हजरत मूसा ने एक बंदे को देखा जो अर्श के में था। तो अल्लाह तबारक ताला से हजरत मूसा ने कहा ये कौन सा बंदा है ये तेरी में कितना बुलंद मकाम रखता है कि ये अर्श के साय में है अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया मेरे कलीम जानना चाहते हो कि इससे मैंने इतना बड़ा मकान क्यूँ दिया है तो हजरत मूसा सलाम ने कहा मोला मैं जानना चाहता हूँ अल्लाह ने फरमाया है मेरे कलीम ये मेरा वो बंदा है पूरी दुनिया में मैं जितने भी लोगों को जो कुछ भी देता हूँ ये मेरा बंदा कभी किसी को दौलत मिलने के बाद अपने दिल में मलाल नहीं लाता है कि अल्लाह ने उसे दे दिया और हमें कुछ नहीं दिया और आज ये उम्मत इसी बीमारी में मुबतला है आज ये उम्मत इसी चीज में बर्बाद और हलाक हो रही है वो नापने बैठ गई कि अल्लाह ने उसे इतना दिया हमें नहीं दिया हमें इतना देना चाहिए था उसे नहीं देना चाहिए अल्लाह तबारक ताला ने पूरी दुनिया बनाई है अल्लाह तबारक ताला ने जो बेहतर था वो हमारे हक में किया है तो अल्लाह तबारक तला ने कहा मेरे कलीम इस बंदे की सबसे बड़ी खूबी यह है कि मैं दुनिया में किसी को कितना ही नवाजू लेकिन ये कभी अपने दिल में मलाल नहीं लाता दूसरा ये बचपन में इसे पाला आज जब उसके वालिदैन बूढ़े दे हुए तो ये उनकी खिदमत करके अपने रब को राजी कर रहा है और तीसरी बात अल्लाह ने बयान फरमाई हजरत मूसा से ऐ मेरे कलीम इस मेरे बंदे के अंदर खूबी ये भी है कि इसने अपनी जबान से कभी भी किसी इंसान की गीबत और बुराई को नहीं किया है। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने अच्छे किरदार से पूरी दुनिया को पैगाम दिया और आज आलम ये है कि उन्होंने अपना जमाना कब गुजारा था आज भी वो लोग जिंदा हैं इस वजह से कि उन्होंने अल्लाह उसके रसूल के फरमा के हिसाब से जिंदगी अल्लाह इन लोगों के तवसुल से हम सब पर करम फरमाए और इनकी ज़िंदगी पर हम सबको अमल करने की अता फरमाए।